अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं बाबर नज़ीर और आप देख रहे हैं अहमद मोबाइल टेक। आज दोस्तों हमारे पास नोकिया का मोबाइल आया 105। तो इसका जो प्रॉब्लम आ रही है, इसका जैक जो है ना वो टूट गया है और साथ में प्रिंट भी सारे इसके जो है ना नीचे से उतर गए हैं। ये टोटल उखड़ गए हैं, प्रिंट इसके ना बिल्कुल ख़राब हो गए हैं। तो मैंने ये जंपर किए हैं वायर, मैं आपको बता देता हूँ। इसकी प्लस और ग्राउंड को ट्रेस किया है, वहाँ पे मैंने जंपर लगाए हैं। वीडियो मैं थोड़ी जूम कर दूंगा इधर से, तो आप देखें। एक तो ये पॉइंट है, ये हमें इसका मिल गया ग्राउंड, इधर हमने जंपर कर दिया वायर। और ये कैपेसिटर लगा हुआ है इसकी लेफ़्ट साइड पे, यानी कि इस साइड पे ये हमें मिल गया है प्लस, ये हमें प्लस मिल गया है। इधर हमने जंपर कर लिया है और इधर ये पॉइंट था ग्राउंड का, और ये पॉइंट हैं जैक के। इधर में से कोई भी पॉइंट नहीं लिया क्योंकि ये सारे डैमेज थे। यहाँ पे एक ऐसा पॉइंट बना हुआ था, जैसे ये नज़र आ रहा है ना, ऐसे का पॉइंट इधर बना हुआ था। उधर मैंने ये वायर जंपर कर दी है और इस कैपेसिटर पे तस्वीर क्लियर कर देता हूँ मैं। इस कैपेसिटर पे लेफ़्ट साइड पे जो है ना ये जंपर लिया है, ये इसका प्लस पॉइंट है। तो इसी तरह अब हम इसको अपना क्या कहते हैं जैक के साथ लगाएंगे। जैक के साथ लगा के, क्योंकि ये जैक है, जैक की ये साइड जो है ये है पॉजिटिव और ये है नेगेटिव। पॉजिटिव को इधर लगाएंगे, नेगेटिव को इधर लगाएंगे, बीच वाले 3 पॉइंटों को मिस कर देंगे। तो इसको हम मैजिक के साथ या अपना क्या कहते हैं किसी भी चीज़ के साथ, अल्फ़ी के साथ या मैजिक के साथ, दोनों में से किसी भी चीज़ के साथ इसको लगा के तो अपना क्या कहते हैं बोर्ड में लगा देंगे। इस तरह दोनों पॉइंट आपने जंपर कर लेने हैं। आपने इस तरह मैजिक लगा के तो जो है ना इसको बंद कर देना है। जी दोस्तों, तकरीबन इसको 10 से 15 मिनट गुजर चुके हैं, तो मैजिक हमारी सूख चुकी है। तो अब हम इसकी चार्जिंग चेक करते हैं। ये दोस्तों चार्जिंग हमारी ओके हो चुकी है।
तो मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें। शुक्रिया।